السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ نے بے انتہا کرم کا محبت کا شفقت کا عنایت کا معاملہ کیا جمعہ کی ان مبارک گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حاضر ہونے کو جمع ہونے کو جمنے کو مل بیٹھنے کو سننے سنانے کو قبول فرما لے اور دعا کیجیے مسجد کے باہر قدم رکھنے سے پہلے پہلے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اپنے نیک بندوں میں شامل کر لے گزشتہ جمعہ یہ بات عرض کی جا رہی تھی کہ اس وقت ہندوستان میں ہر طرف سے یہ خبریں آ رہی ہیں اور یہ خبریں سننے کو مل رہی ہیں کہ مسلمان بچیاں غیر مسلم بچوں کے ساتھ میں شادیاں کر رہی ہیں اور مسلم بچیاں مرتد ہو رہی ہیں اور ایسے واقعات دیکھ کے سن کے اور پڑھ کے کلیجہ منہ کو آتا ہے اور کلیجہ چھنی ہوتا ہے اور افسوس ہوتا ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے سب سے بڑی دولت دیا تھا ایمان کی دولت وہ ایمان کی دولت چھوڑ کے دنیا کی خواہش کے لیے اور جھوٹی لذت کے لیے اور وقتی مزے کے لیے دنیا آخرت کی دولت چھوڑ کے غیر مسلموں کے پاس میں جا رہے ہیں ایسے روزانہ واقعات ہندوستان کے چپے چپے سے اور کونے کونے سے سننے کو مل رہے ہیں ماں باپ کی ذمہ داری ہے ان حالات میں اپنے بچیوں کو سامنے بٹھائیں اور ان کو بتائیں بیٹے ایمان سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے اپنے بچیوں کو بتائیں ایمان سب سے بڑی دولت ہے ایمان سے بڑی دولت دنیا میں ہے نہ آخرت میں ہے اور ایمان ایک ایسی دولت ہے جو دنیا میں بھی فائدہ دیتا ہے اور آخرت میں بھی انشاءاللہ فائدہ دے گا ایمان ہے تو سب کچھ ہے ایمان نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے ایک آدمی اس کو ساری دنیا مل جائے اور لیکن اس کے پاس ایمان نہیں ہے وہ دنیا کا سب سے غریب آدمی ہے اور کنگال آدمی ہے اور فقیر آدمی ہے اور ایک آدمی ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے رہنے کے لیے جھوپڑا نہیں ہے پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے کھانے کے لیے روٹی کا ٹکڑا نہیں ہے لیکن ایمان اس کے پاس ہے تو دنیا آخرت کی سب سے بڑی دولت اس کے پاس بچیوں کو یہ بات سمجھانا ضروری ہے کہ ایمان سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے ایمان سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے ایمان کی قدر کرو دنیا لے دنیا چھوڑ دو لیکن ایمان ہاتھ سے جانے نہ دو لوگوں سے کہو مجھے کاٹ دو لیکن تم میرا ایمان نہیں لے سکتے صحابہ کو ایمان کی قدر تھی وہ جانتے تھے کہ ایمان کتنی بڑی دولت ہے ایک ایک صحابی کے واقعے کو پڑھیے آپ کے بدن میں رونگٹے کھڑے ہوں گے اور آپ کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے اور آپ کا کلیجہ منہ کو آئے گا ایمان انہوں نے نہیں چھوڑا اور سب کچھ چھوڑ دیا ایمان نہیں چھوڑا اپنا سب کچھ چھوڑ دیا ایک صحابی ہیں حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن کے رہنے والے تھے مکہ کے نہیں تھے مدینہ کے نہیں تھے عرب کے نہیں تھے یمن کے رہنے والے تھے حضرت یاسر چار بھائی تھے چھوٹے بھائی تینوں بھائی ان چھوٹے بھائی ان کے چھوٹے بھائی سے محبت کرتے تھے پورا گھرانہ چھوٹے بھائی سے محبت کرتا تھا ایک مرتبہ ان کے چھوٹے بھائی گم ہو گئے تو تینوں بھائیوں کے راتوں کی نیند اڑ گئی ان کو کسی چیز میں مزہ نہیں آتا تھا بھائی کھاتے نہیں تھے سوچتے تھے ہمارا بھائی پتہ نہیں کہاں ہے اور کس حالت میں ہے اپنے بھائی کے بارے میں سوچتے تھے اور تینوں بھائی روتے تھے حضرت یاسر ان کے اور دو بھائی اپنے چھوٹے بھائی کے غم میں رات میں روتے تھے دن میں روتے تھے تنہائی میں روتے تھے سب مل کے روتے تھے کھانے بیٹھتے تو روتے تھے
सोने के लिए बिस्तर पे जाते थे तो रोते थे, भाई की याद में रोते थे। तीनों भाइयों ने मिलकर मशवरा किया कि हम अपने भाई को तलाश करेंगे। वो अपने भाई को तलाश करने निकले और उनके भाई का कहीं सुराग नहीं मिला, कहीं पता नहीं मिला, और भाई के बारे में किसी ने खबर नहीं दिया। मायूस हो के वापस आ गए, फिर घर में रोते थे तीनों भाई और अपने भाई को याद करते थे। फिर एक दिन तीनों भाइयों ने मशवरा किया कि हम मक्का जाएंगे और वहाँ जाके अपने छोटे भाई को तलाश करेंगे। तीनों भाइयों ने मशवरा किया और ये मक्का मुकर्रमा में पहुँचे और मक्का मुकर्रमा में अपने भाई को तलाश किया। लोगों से पूछते थे कि हमारे भाई कहाँ चले गए, लोगों को हुलिया बताते, तस्वीर बताते, सूरत बताते और बताते उनके भाई का कद क्या था और बाल कैसे थे और कैसे कपड़ों में घर से निकले थे। लेकिन मक्का का हर शख्स बोलता कि हमने तुम्हारे भाई को नहीं देखा। तो वो तीनों के तीनों नाउमीद हो गए। वो ज़माना था जिस ज़माने में अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया था। 40 साल की उम्र हो गई थी रसूलुल्लाह की और आपने मक्का में नबूवत का ऐलान किया था और मक्का वालों को बताया था कि देखो अल्लाह एक है और उसी की इबादत करो और उसी की बंदगी करो और मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ और मुझे नबी मानो। तो ये नबूवत का ऐलान हुआ था, गलियों में यही शोर था, बाज़ारों में यही चर्चे थे। जहाँ मक्का के लोग जमा होते तो यही कहते थे अरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हो गया है, वो अपनी नबूवत का ऐलान करते हैं और एक अल्लाह के होने का इकरार करते हैं। पूरे मक्का में इसका चर्चा था। यासीर अपने भाइयों के साथ आए थे अपने छोटे भाई को तलाश करने के लिए, उनके कान में भी ये आवाज़ पड़ी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करते निकले। तो उन्होंने देखा एक जगह रसूलुल्लाह मौजूद है। वो हुजूर के पास पहुँचे, उनसे कहा तुम क्या कहते हो? रसूलुल्लाह ने कुरान पढ़ के सुनाया तो हज़रत यासीर का दिल नरम हो गया, आँखों से आंसू बहने लगे। आए थे अपने भाई को तलाश करने के लिए, और मैं कहता हूँ आए थे नहीं, अल्लाह ने उनको भेजा था भाई के बहाने से। अल्लाह के देने के बहाने अजीब अजीब हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को आग देने के बहाने से बुलाया और नबूवत अता कर दिया, और हज़रत यासीर को भाई के बहाने से मक्का में भेजा और बुलाया और मक्का में पहुंचाया। भाई तो नहीं मिले, ईमान की दौलत मिली, रसूलुल्लाह का दामन मिला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार मिला, सहाबियत का मकाम मिला। हज़रत यासीर ने हुजूर से कहा मैं आपको नबी तस्लीम करता हूँ और आपकी बात मानता हूँ और मैं आपके हाथ पर ईमान लाता हूँ। हज़रत यासीर मुसलमान हो गए। दूसरे भाइयों ने कहा चलो अपने वतन चलेंगे, तो हज़रत यासीर ने कहा मैं मक्का छोड़ के कहीं नहीं जा सकता, मक्का में मुझे जो मिला है वो मुझे कहीं नहीं मिला, और ये वो दौलत है जो दुनिया आखिरत की बड़ी दौलत है, ईमान की दौलत। मैं मक्का छोड़ के कहीं नहीं जा सकता, मैं रसूलुल्लाह का दर नहीं छोड़ सकता, मैं खाने काबा नहीं छोड़ सकता, मैं नबी आखिरुज़्ज़मा को नहीं छोड़ सकता, मैं शफीउल मुज़्ज़बीन को नहीं छोड़ सकता। तुम जाओ जहाँ जाना चाहते हो, मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता। हज़रत यासीर मक्का में रह गए। उनके दोनों भाई यमन वापस चले गए, अपने वतन वापस चले गए। हज़रत यासीर को एक साहब ने अपनी लौंडी हदिये में दिया, उस लौंडी का नाम था सुमैया। लौंडी हदिये में दिया और कहा ये मेरी लौंडी है, इंतहाई खूबसूरत है और बहुत ज़हीन है, और ये मेरी लौंडी है, मैं तुम्हें हदिये में देता हूँ और तोहफे में दे देता हूँ। हज़रत यासीर का निकाह हुआ और लौंडी मिली, उनका नाम था सुमैया रज़ी अल्लाह तआला। सुमैया भी मुसलमान हुई। ये दोनों छुप छुप के रहते थे और अपने इस्लाम को छुपाते थे। जब मक्का में मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी तो काफिरों ने मशवरा किया कि इस्लाम को कैसे रोकना है। तो उन्होंने मशवरे में ये तय किया जो मुसलमान बनता है उसको मारा जाएगा, जो मुसलमान बनता है उसको अजियत दी जाएगी, जो मुसलमान बनता है उसको तकलीफ़ दी जाएगी, जो मुसलमान बनता है उसको आग के अंगारों में लिटाया जाएगा, जो मुसलमान बनेगा उसको मक्का में गलियों में घसीटा जाएगा, उसके सीने पे भारी पत्थर की चट्टान रखी जाएगी, उसे तकलीफ़ें दी जाएगी, उसके बाल नोचे जाएंगे, सलाब गर्म करके उसके बदन को दागा जाएगा। अब मुसलमानों को तकलीफ़ देने का दौर शुरू हुआ। जो भी मुसलमान कलमा पढ़ लेता, अक्सर तो ग़ुलाम थे, लौंडियाँ थी, उनको लाते और उनको मारते। हज़रत यासिर को भी मारा जाता, किताबों में लिखा है हज़रत यासिर को इतना मारते, हज़रत यासिर खून में तर हो जाते थे, लहू लहान हो जाते थे, सर से खून निकलता, पैर से खून निकलता, हाथ से खून निकलता, जिस्म के हर अज़्ज़ू पे दागते थे,
हजरत यासिर को मारते थे और मार के यूँ कहते थे, बताओ तुम क्या चाहते हो। तो हजरत यासिर पूछते, तुम क्या चाहते हो। तो वो कहते, तुम ईमान छोड़ दो। हजरत यासिर कहते, मेरी जान ले लो, मैं ईमान नहीं छोड़ सकता, ईमान नहीं दे सकता, मैं ईमान से नहीं फिर सकता, मैंने कलमा पढ़ा अल्लाह उसके रसूल का, अब मैं कलमे से फिर नहीं सकता। फिर हजरत यासिर को मारते थे और इतना मारते कि हजरत यासिर बेहोश हो जाते। फिर जब होश में आते, फिर हजरत यासिर से पूछते, बताओ तुम क्या चाहते हो। तो हजरत यासिर पूछते, तुम क्या चाहते हो। तो वो कहते, तुम ईमान छोड़ दो। हजरत यासिर कहते, मैं ईमान नहीं छोड़ सकता, मैं ईमान से नहीं फिर सकता, मैं अपना ईमान का सौदा नहीं कर सकता। तो जालिम फिर हजरत यासिर को मारते थे। रोज़ाना हजरत यासिर पे जुल्म के पहाड़ तोड़े जाते थे। सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, उनकी बीवी थी हजरत सुमैया, पहले लौंडी थी, नौकरानी थी, मुसलमान हुई। हजरत सुमैया तो बूढ़ी हो गई थी, हड्डियों का गुदा निकल गया था। हजरत सुमैया के बाल सफ़ेद हो गए थे। औरत तो कमज़ोर होती है, मगर मक्का के इन दरिंदों ने उस औरत पे भी जुल्म किया। हजरत सुमैया को मारते थे, सलाब गर्म करके हजरत सुमैया को दागते थे और यूँ कहते थे, तुम कलमे से फिर जाओ और इस्लाम से खैर, इस्लाम को खैराबाद कहो। हजरत सुमैया कहती, मेरी जान ले लो, लेकिन मैं ईमान नहीं दे सकती। हजरत सुमैया को मारते थे, दोनों को मारते थे। इनके बेटे थे, अल्लाह ताला ने इन दोनों को एक बेटा दिया था, बेटे का नाम था अम्मार रजी अल्लाह ताला। हजरत अम्मार इनके बेटे भी मुसलमान हो गए थे। पहले बाप को मारते, फिर इनकी माँ को, हजरत अम्मार की माँ, बूढ़ी माँ को मारते थे। एक मरतबा हजरत अम्मार को मार रहे थे लोग, एक मरतबा हजरत यासिर को मार रहे थे, बरहना करके मार रहे थे। रसूलुल्लाह वहाँ से गुजरे, हुजूर ने हजरत यासिर को देखा तो आपकी आंखों में आंसू आ गए, आप भी रो पड़े। हजरत यासिर ने कहा, अल्लाह के हबीब, कब तक हम जुल्म सहते रहेंगे। तो हुजूर ने फरमाया, इस्बिरू या आल यासिर, यासिर के घर वालों सब्र करो, इन्नमा वईदुकुम अलजन्ना, इसके बदले अल्लाह तुम्हें जन्नत देंगे। दुनिया की तकलीफ़ें ख़त्म होने वाली हैं, दुनिया की सोहबतें ख़त्म होने वाली हैं, दुनिया का अजाब ख़त्म होने वाला है, दुनिया ही ख़त्म होने वाली है, आखिरत की नेमतें बाकी रहेंगी, जन्नत हमेशा हमेशा की है। जो एक मरतबा जन्नत में दाखिल होगा वो जन्नत से नहीं निकाला जाएगा, जन्नत में जवान जाएगा वो हमेशा जवान रहेगा, सेहतमंद रहेगा, उसे कोई बीमारी नहीं होगी, वो कभी बूढ़ा नहीं होगा। दुनिया में हम जिस घर में रहते हैं, या तो अगर किराए का होगा या ज़ाती घर होगा, किराए का घर होगा तो मालिक के मकान आपको एक दिन निकालेगा और यूँ कहेगा, आप यहाँ से चले जाओ, काफ़ी दिनों से हैं, अब हमारे बच्चे बड़े हो गए हैं, अब बच्चों की शादी होनी है, आप यहाँ नहीं रह सकते, तो मालिक के मकान आपको घर से निकालेगा। अगर आपका अपना ज़ाती घर है तो मौत आपको अपने घर से निकालेगी। आप मरेंगे तो कोई ये नहीं कहेगा, इसको इसी घर में दफनाओ और यहीं इसकी कब्र बनाओ। लोग कहेंगे, जल्दी निकालो मुर्दे को, घर से निकालो। उसने घर बनाया था, बहुत शौक से घर बनाया था, फर्नीचर अलग अलग जगह से मंगाया था और ख़ुद ठहर के उसने घर बनाया, धूप में ठहर के घर बनाया, बारिश में भीग के घर बनाने वाला, सर्दी में ठिठर के घर बनाने वाला। लोग कहेंगे, अब ये मर गया, अब ये घर इसका नहीं, इसको घर से निकालो। या तो तुमको घर से मरने के बाद निकाला जाएगा, या किराए का घर होगा तो मालिक के मकान तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी में निकालेगा। दुनिया का घर आर्जी है, जन्नत हमेशा की है, जहाँ से कभी नहीं निकाला जाएगा, जन्नत से कोई नहीं निकालेगा, जन्नत में हमेशा रहेंगे, जन्नत में हमेशा रहेंगे। तो हुजूर ने हजरत यासिर से कहा, इस्बिरू या आल यासिर, यासिर के घर वालों सब्र करो, इन्नमा वईदुकुम अलजन्ना, तुम्हारा वादा तो जन्नत का वादा है। आदमी ईमान पे इस्तेकामत, ईमान पे इस्तेकामत हासिल करे, ईमान पे जमे रहे, उसके कदमों में डगमगाहट ना आए और उसके कदमों में लगदिश ना आए और उसके कदम फिसले नहीं, तो अल्लाह उस ईमान के बदले उसे हमेशा की जन्नत अता करेंगे। और अगर डगमगा गया और अगर लालच में आ गया और पैसों के बदले अपने ईमान का सौदा करने लगा और ईमान को बेचने लगा, तो दुनिया तो गई गई, आखिरत भी गई, दुनिया में भी परेशान, आखिरत में भी परेशान होगा। हुजूर ने हजरत यासिर से कहा, इस्बिरू या आल यासिर, यासिर सब्र कर लो। ये वो जुमला है जो हुजूर ने सिर्फ हजरत यासिर को नहीं कहा, क़यामत तक आने वाले मुसलमानों को कहा। और यूँ कहा, देखो ईमान के मुकाबले में कोई दूसरी चीज़ आ जाए तो दूसरी चीज़ को कुर्बान करना ईमान को बचा ले, दूसरी कोई चीज़ ईमान के बदले में आ जाए
तो उसे कुर्बान कर देना, उसे पैरों तले दफना देना और कुचल देना और उसे अपने हाथ से ज़बह कर देना और अपने ईमान को बचा लेना। मुसलमान ईमान के बदले दूसरी चीज़ को कबूल नहीं करता। ईमान सबसे ज़्यादा अजीज़ होता है, ईमान से ज़्यादा कोई चीज़ अजीज़ नहीं होती। ये बात अपने बच्चों को बताओ मेरे भाइयों, चंद ठीकरियों के बदले, कोड़ियों के बदले, चंद रुपयों के बदले लोग अपने ईमान का सौदा कर रहे हैं। एक बच्चा नज़र आया हसीन और जमील, उससे चंद दिन की आशनाई हो गई, मुलाकात हो गई, तो थोड़े दिन की मुलाकात के बदले अपने ईमान को बेच रहे हैं, घर को खैराबाद कर रहे हैं, माँ बाप को ठुकरा रहे हैं। वो माँ जिसने 9 महीने पेट में रखा, वो माँ जो रातों में जागती रही, वो माँ जिसने जान हथेली पर रख के जन्म दिया, वो माँ जिसने खून को दूध बना के पिलाया, उस माँ को ठुकरा के, वो बाप जिसने अपनी ज़िंदगी की ख्वाहिशों को कुर्बान किया और तुम्हारी ख्वाहिशों को पूरा किया, उस बाप का दिल दुखा के जा रहे, अपनी कौम को रुसवा करके जा रहे, मुस्लिम कौम को बेइज्जत करके जा रहे, मुस्लिम कौम को बेइज्जत करके जा रहे। एक ज़माना वो था, एक बच्ची गैर मुस्लिम हो जाती थी और एक बच्ची गैर मुस्लिम बच्चे के साथ शादी करके चली जाती थी तो पूरा मुस्लिम मुआशरा हरकत में आ जाता था, रातों की नींद उड़ती थी, मुस्लिम मुआशरे को किसी चीज़ में मज़ा नहीं आता था। अल्लामा शिबली नोमानी हिंदुस्तान के बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं, एक वाकिया उन्होंने सुना हिंदुस्तान में, एक वाकिया आज़ादी के पहले पहल सालों में एक वाकिया हुआ, एक मुस्लिम बच्ची गैर मुस्लिम बच्चे के साथ में चली गई तो अल्लामा शिबली नोमानी के रातों की नींद उड़ गई, परेशान हो गए, रोने लगे कि क्या ज़माना देखने को मिल रहा है, कैसे वाकियात सुनने को मिल रहे हैं। एक बच्ची मुस्लिम बच्ची गैर मुस्लिम बच्चे के साथ चली गई, अगर मेरा अल्लाह मुझे खड़ा करके पूछे शिबली नौमानी तुम क्या कर रहे थे, बच्चियाँ मुर्तद हो रही थी, तो बताओ मेरे अल्लाह को मैं क्या जवाब दूंगा। फिर कहा अगर रसूलुल्लाह मुझसे पूछे मेरी एक उम्मतिया और एक बच्ची मेरी वो नॉन मुस्लिम बन गई थी और गैर मुस्लिम के साथ उसने शादी रचाया था और भाग के चली गई थी, तो मैं अल्लाह के रसूल को क्या जवाब दूंगा। और तकरीर में कहा देखो अगर मुस्लिम बच्ची गैर मुस्लिम बच्ची के साथ चली गई तो ये नदवा का जो मदरसा है इसको आग लगा दो। नदवतुल उलमा एक बड़ा मदरसा है लखनऊ में। फरमाया फिर इस मदरसे की कोई ज़रूरत नहीं, इसे आग लगा दो। अलीगढ़ मुसलमानों की यूनिवर्सिटी है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं, अगर नदवा के होते हुए, अलीगढ़ के होते हुए मुस्लिम बच्चियाँ गैर मुस्लिम बच्चों के साथ में जा रही हैं तो इनकी कोई ज़रूरत नहीं, इनको आग लगा दो। एक मुस्लिम बच्ची का वाकया सुन के वो कह रहे हैं फिर इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, इन यूनिवर्सिटियों की ज़रूरत नहीं है, मुस्लिम कॉलेजों की ज़रूरत नहीं है, मुस्लिम इदारे की ज़रूरत नहीं, इनको आग लगा दो। इनके होते हुए मुस्लिम बच्चियां मुर्तद कैसे हो रही हैं। मैं तो कहता हूँ बाप मुस्लिम है, नस्लों से मुस्लिम है, माँ मुस्लिम है, घराना पूरा का पूरा मुस्लिम है, उसके बावजूद बच्ची गैर के साथ जा रही है तो ये माँ बाप के लिए लम्हे फिक्री आ रही, माँ बाप के को तड़पा देने वाली चीज़ें। और ये ना समझें लखनऊ की बच्ची चली गई, ये ना समझें यूपी की बच्ची चली गई, ये ना कहें हैदराबाद की बच्ची चली गई, कोई भी मुस्लिम बच्ची वो कौम की मुस्लिम बच्ची, वो मेरी बहन है। अगर कोई राजस्थान में मुस्लिम बच्ची चली जाती है गैर मुस्लिम बच्चे के साथ तो जैसे अपनी बहन के जाने पर दर्द हो ऐसे उस बच्ची के जाने पर दर्द होना चाहिए, उस बच्ची के जाने पर दर्द हो, मज़ा ना आए ज़िंदगी में, आदमी फिक्र में मुब्तला हो जाए कि राजस्थान की एक मुस्लिम बच्ची गैर मुस्लिम बच्चे के साथ में चली। कोई मुस्लिम बच्ची जाए तो यूँ समझे हमारे घर से बहन चली गई, ये समझे हमारी बेटी चली गई, ये समझे हमारी इज्जत चली गई, ये समझे हमारी इज्जत चली गई। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अंगारों पर लिटाया जाता, उन्हें मारा जाता, रसूलुल्लाह उनसे फरमाते तुम सब्र कर लो इसके बदले अल्लाह तुम्हें जन्नत अता करेंगे। हजरत सुमैया उनकी बीवी बूढ़ी हो गई थी, रस्सियों में बांधते थे, बदन पे झुर्रियाँ आ गई थी, उनको रस्सियों में बांधते थे, बाल खींचते थे, उनके बाल खींचते थे। आप अंदाज़ा करो जवानी में आप तकलीफ सह सकते हैं लेकिन बुढ़ापे में तकलीफ नहीं सह सकते। बुढ़ापे में जब मार पड़ती है तो हड्डियों में भी दर्द होने लगता है बुढ़ापे में। हजरत सुमैया के हाथ पैर बांध के उनके बूढ़े और उनके सफ़ेद बाल खींचते थे, हजरत सुमैया के बाल खींचते थे। एक मरतबा अबू जहल जालिम गुजरा,
उसने हजरत सुमैया को देखा, वो बेड़ियों में है, हजरत सुमैया को मारने लगा, मारते मारते थक गया और उसने कहा सुमैया अपना हमारा दीन कबूल करो। तो हजरत सुमैया ने कहा मैं तुम्हारा दीन नहीं कबूल कर सकती, मैं इस्लाम नहीं छोड़ सकती। तो अबू जहल को इतना गुस्सा आया, इतना गुस्सा आया, अबू जहल आग बगोला हुआ, उसके कमर में बरछा था, उठा के पेट में इतनी ज़ोर से मारा, अंतड़ियाँ बाहर आ गई, हजरत सुमैया की अंतड़ियाँ बाहर आ गई। ये पहली खातून थी जिसने इस्लाम में जान दे दी। हजरत सुमैया ये पहली औरत थी, ये पहली शहादत थी इस्लाम में। अब जितने शहीद होंगे क़ियामत तक मुसलमानों में, सबका सवाब हजरत सुमैया को मिलेगा। ये पहली औरत थी जिसने इस्लाम में शहादत हासिल किया और इस्लाम को भी पहली औरत ने शहादत से एजाज़ बख्शा। औरत शहीद हुई, बरछा मारा इतनी ज़ोर से पेट में, पेट फटा, दड़ियाँ बाहर आ गई, हजरत सुमैया शहीद हो गई। उनके शोहर रोते हुए हुजूर के पास आए और आके कहने लगे अल्लाह के हबीब जालिम रोज़ मारते मुझे मारते हैं, आज तो उन्होंने हद कर दिया, मेरी बूढ़ी बीवी को मारा और बरछा मारा और पेट की अंधड़ियाँ बाहर आ गई और मेरी बीवी मर गई। हजरत यासिर रोने लगे और रो के कहने लगे सब्र करो, इसके बदले अल्लाह तुम्हें जन्नत अता करेंगे, इसके बदले तुम्हें जन्नत अता करेंगे। सुमैया जाहिर में अबू जहल ने उसे शहीद किया लेकिन है वो जन्नत में। हजरत सुमैया जन्नत में पहुँच गई, हुजूर ने कहा सब्र करो यासिर, हजरत यासिर सब्र करते थे, फिर भी जालिमों ने हजरत यासिर पर रहम नहीं किया। बीवी शहीद हो गई, हजरत यासिर को मारते थे, बहुत मारते थे, रोज़ाना मारते थे। एक मरतबा हजरत यासिर को आग के अंगारों पे लिटा के मारने लगे, हजरत यासिर ने वहीं दम तोड़ दिया, शहीद हो गए। पहले बीवी शहीद हो गई, फिर शोहर शहीद हो गए, उनके बेटे थे, उनका नाम अम्मार था, अम्मार। जालिमों ने सोचा अब बाप भी मर गया, माँ भी मर गई, अब बेटा बाकी है, बेटा ज़िंदा है, बेटे से कहेंगे वो ईमान छोड़ेगा, माँ बाप तो चले गए, वो जी के क्या करेगा, वो ईमान से हाथ धो बैठेगा। हजरत अम्मार के पास आए, जवान थे, गर्म खून था, अम्मार से कहने लगे अम्मार न तुम्हारा बाप है न तुम्हारी माँ है, अब तुम ईमान छोड़ दो वरना तुम्हें भी मार देंगे। हजरत अम्मार ने कहा तुम्हारे दिल में जो आए वो करो, अभी तो मेरा बाप गया है, मेरी माँ गई, मुझे भी मार दो, मैं ईमान नहीं छोड़ सकता। फिर हजरत अम्मार को लोग मारते थे। एक मरतबा हजरत अम्मार को आग पे लिटाया, आग पे चुरका लगे घर में किसी चीज़ का तो नींद नहीं आती, पूरे बदन में दर्द महसूस होता है। आप अंदाज़ा लगाओ जिसको आग के अंगारों पे लिटाया गया उसको कितनी तकलीफ होती होगी। आग चिंगारी आप हाथ में पकड़ो नहीं पकड़ सकते और वहाँ आग के अंगारों पे लिटाया गया। हजरत यासिर तकलीफ़ से चीखते थे। हुजूर वहाँ आए, हुजूर ने देखा अपने उम्मती को, देखा अपने आशिक को, देखा सच्चे ग़ुलाम को, देखा तो हुजूर रो पड़े। फिर रसूलुल्लाह ने आसमान की तरफ देखा और यूँ कहा या अल्लाह अम्मार के लिए आग को ऐसे ही ठंडा कर दे जैसे इब्राहिम के लिए तूने आग को ठंडा किया था। हुजूर की दुआ से वो आग ठंडी हुई। फिर दूसरे दिन हजरत अम्मार को आग पर लिटाया जाता और उनको मारा जाता, इतनी तकलीफ़ें दी गई। फिर हिजरत का हुक्म हुआ, हुजूर हिजरत करके मदीना गए, हजरत अम्मार भी हिजरत करके मदीना पहुँचे। तो हजरत अम्मार कभी कभी बदन पे कपड़ा नहीं पहनते थे, रुमाल नहीं ढांकते थे, चादर अपने चादर से अपने बदन को नहीं ढांकते थे, उनकी पीठ कभी कभी खुली होती थी तो लोग देख के कहते थे यासिर तुम्हारी पीठ जली हुई है, पीठ में सुराख पड़ गए, गूदा नज़र आ रहा है। तो हजरत अम्मार रो के कहते थे वो वक्त था जब जालिम मुझे आग के अंगारों पर लेटाते थे, आग के अंगारों पर लेटना गवारा किया, अपना ईमान नहीं छोड़ा, ईमान नहीं दिया और ईमान से नहीं फिरे। वो जानते थे सबसे बड़ी नेमत ईमान की नेमत, ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं है। हजरत अबू हुजाफा एक सहाबी जंग में गए थे, 80 सहाबा को एक बादशाह ने गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करके लाया। अबू हुजाफा उस लश्कर के अमीर थे, 80 लोग गिरफ्तार हुए थे। हजरत हुजाफा को तकलीफ दी जाती और यूँ कहते तुम ईमान छोड़ दो, क्रिश्चियन बन जाओ, ईसाई हो जाओ, हमारे मजहब में आ जाओ, हम तुम्हें मारेंगे भी नहीं, हम तुम्हें दौलत भी देंगे, पैसे देंगे, सोना देंगे, चांदी देंगे, अपनी बच्चियों का निकाह खूबसूरत बच्चियों से निकाह करेंगे। तो हजरत हुजैफा अबू हुजैफा कहते हम न तुम्हारी बच्चियों से निकाह करने आए न हम तुम्हारा माल लेने आए, हम तो ईमान की दावत देने के लिए आए। तो जालिम बादशाह मारता था, उनके सामने कितने सहाबा को गरम गरम तेल में डाला गया,
हज़रत अबू हुज़ैफ़ा से कहा गया देखो तुम जिंदा हैं, तो अबू हुज़ैफ़ा कहते नहीं तुम मुझे भी आग में डाल दो लेकिन मैं अपना ईमान नहीं छोड़ सकता। अबू हुज़ैफ़ा को आग के करीब लाया जाता, फिर कहा जाता देखो तुम्हारी जान बच जाएगी और 80 लोगों को भी छोड़ देंगे जो गिरफ्तार हुए उनको भी छोड़ देंगे। एक मरतबा हज़रत अबू हुज़ैफ़ा की आँख में आंसू आए तो बादशाह ये समझा इनका दिल नरम हुआ। बादशाह ने बुलाया अच्छा हुआ तुम्हारा दिल नरम हुआ, अब तो हमारे मज़हब में आओ। तो अबू हुज़ैफ़ा ने घूर के देखा बादशाह को और देख के कहा तू क्या समझता है मैं तेरी तकलीफ़ से नरम हो गया? कहा नहीं, मेरे जिस्म में जितने बाल हैं अगर मेरी इतनी जानें होती और तू मेरी सब जानें ले लेता तो मैं अपनी सब जानें देना गवारा करता लेकिन मैं ईमान से नहीं फिरता और मैं क्रिश्चियन नहीं बन जाता। हज़रत अबू हुज़ैफ़ा को तकलीफ़ें दी गई, भूखा रखा गया उनको, लेकिन उन्होंने ईमान का सौदा नहीं किया। वो जानते थे मेरे भाइयों ईमान से बड़ी कोई दौलत नहीं, समझे ये बात, खुद समझें, अपनी औलाद को पेट की औलाद को समझाएं ईमान कितनी बड़ी नेमत है, ईमान समझाएं, अपनी बेटियों को समझाएं, बच्चियों को समझाएं। माफ़ कीजिए, जितनी नज़र आप महल्ले की मस्जिद के इमाम पर रखते हैं काश उतनी नज़र आप अपनी बेटियों पर रखते, जितनी नज़र आप महल्ले के मस्जिद के मौज़िन पर रखते काश उतनी नज़र आप अपनी बेटियों पर रखते तो आपकी बेटियां वलिया बन जाती और ऐसे वाकयात सुनने को नहीं मिलते थे। ईमान सबसे बड़ी नेमत है मेरे भाइयों, अपने बच्चों के ईमान की फ़िक्र करो। मोमिन सब कुछ दे सकता है, ईमान का सौदा नहीं कर सकता। एक बात सुना के बाद ख़त्म कर दूँ। हिंदुस्तान का बादशाह, मुग़ल बादशाह जहांगीर उसका नाम, आपने भी सुना होगा अगर आप तारीख जानते हैं। जहांगीर बड़ा बादशाह था, जहांगीर बड़ा बादशाह था। नूरजहाँ उसकी बीवी थी, मलिका थी, मलिके अव्वल नूरजहाँ। बादशाह जब फैसला करने के लिए अदालत में बैठता था तो नूरजहाँ उसकी बीवी मलिका उसके पीठ के पीछे ठहरती थी और अपना हाथ बादशाह के पीठ पर रखती थी। बादशाह जब कोई फैसला सुनाता और नूरजहाँ को वह फैसला गलत महसूस होता था तो नूरजहाँ अपना हाथ बादशाह की पीठ से हटा लेती थी। बादशाह समझ जाता था मेरी महबूबा को और मेरी माशूका को और मेरी बीवी को और नूरजहाँ को और मलिका को मेरा फैसला मंजूर नहीं है, तो बादशाह फैसला बदल देता था। बादशाह फैसले करने के लिए बैठता था और मलिका अपना हाथ उसकी पीठ पर रखती थी, कंधे पर हाथ रखती थी। फैसला गलत होता तो हाथ खींच लेती थी। बादशाह समझता था मेरी महबूबा को और मेरी बीवी को ये फैसला मंजूर नहीं है, तो फैसला बदल देता था। एक मरतबा बादशाह की अदालत में नूर शमसी को लाया गया। नूर शमसी को लाया गया, ये राफजी था, शिया था। इसने हज़रत उमर की शान में गुस्ताखी किया था। और क्या गुस्ताखी किया था? उसने कहा था मेरी उम्र, उम्र माना जिंदगी, मेरी उम्र से मुझे चिढ़ इसलिए है कि मेरी उम्र में उम्र का लफ्ज़ है और मैं उम्र से नफ़रत करता हूँ, इसलिए मैं अपनी उम्र से अपनी ज़िंदगी से नफ़रत करता हूँ। समझे आप बात? मेरी उम्र, उम्र माना जिंदगी, मेरी उम्र में उम्र का लफ्ज़ है, मैं उम्र अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब से नफ़रत करता हूँ, इसलिए मैं अपनी ज़िंदगी से भी नफ़रत करता हूँ। बादशाह को पता चला उसने हज़रत उमर की शान में गुस्ताखी किया है। भरे दरबार में उसको लाया गया। वो मलिका का उस्ताद था, नूरजहाँ का उस्ताद था। उसको लाया गया, बादशाह ने गवाह तलब किए, गवाह पेश किए गए, गवाहों ने गवाही दिया, जुर्म साबित हुआ। बादशाह ने कहा इसका सर कलम कर दो। नूरजहाँ का उस्ताद था नूरजहाँ मलिका ने अपना हाथ हटा लिया बादशाह को ये बताने के लिए इसको सजा मत दो, ये फैसला मुझे मंजूर नहीं। बादशाह ने दूसरी मरतबा कहा इसका सर कलम कर दो। मलिका हैरान हुई, मलिका ने बादशाह के कंधे पे हाथ रख के फिर हटा लिया और कहा यह फैसला मंजूर नहीं है, इसको सजा मत दो। बादशाह ने तीसरी मरतबा कहा इसका सर कलम कर दो। तो मलिका बादशाह का कुर्ता पकड़ के खींचने लगी और कहने लगी आप खलवत में आइए, तन्हाई में आपसे कुछ बात करना है। बादशाह ने चौथी मरतबा कहा पहले इसका सर कलम कर दो। तो मलिका बादशाह का कुर्ता पकड़ के खींचने लगी तो बादशाह ने भरे दरबार में मलिका को अपने सामने खड़ा किया और खड़ा करके एक जुमला कहा, यूँ कहा जान ए मन जान दीदम, फारसी का लफ्ज़ है, जान ए मन जान दीदम, ईमान न दीदम। जान ए मन सुनो, मैंने तुम्हें अपनी जान दिया है, ईमान नहीं दिया है। मैं तुम्हें जान दे सकता हूँ, ईमान नहीं दे सकता। मुसलमान सब कुछ दे सकता है, ईमान नहीं दे सकता। ये बात अपने बच्चियों को बताएं। जो आग लखनऊ में लगी है,
जो आग यूपी में लगी है, जो आग भोपाल में लगी है, जो आग तेलंगाना में लगी है, वो आग बिदर में भी लग सकती है, वो आग आपके घर से घर तक आ सकती है। होश के नाखून लो, ख्वाब गफलत से जागो, अपने बच्चों के दीन ईमान की फिक्र करो। दुआ कीजिए अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमा दे। आज बच्चियाँ क्यों मुर्तद हो रही, उसकी वजह क्या है, अगली बात इंशाअल्लाह अगली जुमा में अर्ज़ की जाएगी। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमा दे।